कल जब हम फीडिंग कर रहे थे तो हमें ये नन्ही सी जान मिली। बेचारी को मूंगी लगी थी और अब वो इस दुनिया में नहीं रही। जिसने भी इसे यहाँ छोड़ा होगा एक गड्ढा खोदकर दफना देता ताकि इसके आत्मा को शांति मिल जाती। लेकिन छोड़ो, अब ये हमें मिली, हमने इसे उठाया, प्यार से मिट्टी में दफना दिया। जीते जी तो सब इन्हें तड़पाते हैं, कम से कम मरने के बाद थोड़ी सी जमीन तो दे दो इन मासूमों को।